मैं जिस जगह से ये शायरी बोल रहा हूँ यहाँ चारों तरफ हरियाली भरा हुआ है। तुम्हारी यहाँ की रोशनी चली गई तो क्या हुआ, तुम्हारी यहाँ की रोशनी चली गई तो क्या हुआ। उस आंखों में रोशनी देने के लिए मेरे आंखों में अभी रोशनी भरा हुआ है। जीते हैं कुछ दिन कभी कभी उदास से, लेकिन संघर्ष करने के लिए आज भी मेरे शरीर में लहू भरा हुआ है। भीगा हुआ कीचड़ सूखने के बाद ढेला बन जाता है। भीगा हुआ कीचड़ सूखने के बाद ढेला बन जाता है। काम करने के बाद हाथ में ठेला बन जाता है। फूलों में खुदा की मेहरबानी से खुशबू भरा हुआ है। फूलों में खुदा की मेहरबानी से खुशबू भरा हुआ है। अपनों का याद लेकर आज भी तन्हाई के सागर में डूबकर मरा हुआ है। खुदा की मेहरबानी से फूल पर बैठे तितली के शरीर पर भी रंग भरा हुआ है। तुम जिधर चल के गई हो हम भी उधर चल के आएंगे। तुम जिधर चल के गई हो हम भी उधर चल के आएंगे। दिया कोई तकलीफ तुमको, उसको हम हमेशा रुलाएंगे। घास पर सोया हूँ घास को ऐतराज़ नहीं है। घास पर सोया हूँ घास को ऐतराज़ नहीं है। हमारी ज़िंदगी किसी की मोहताज नहीं है।